morning, children. Today I will teach you sounds letter. Okay. Now take out this book. Sounds of letters. Okay. Which letter is this? N. Capital N, small n. Capital N, small n. N for nest. N for nest. N for nest. N for net. N for net. N for nurse. N nest. N nurse. N nap. नैप यानी जो यॉइंग कर रहा है, सो रहा है, वो कहते हैं ना आपके आवाज़ करते हैं जब सोते हैं तो, है ना, नींद में आवाज़ करते हैं, वो होता है नैप. ठीक है. और ये नर्स जो हम जब बीमार रहते हैं तो हमारी वो सेवा करती है. और ये नेस्ट, देखो नेस्ट कितना अच्छा है. ये इस नेस्ट में ये पेड़ के ऊपर नेस्ट बनाया स्पैरो ने और उसके एग्स हैं. आपने ऐसा अगर नेस्ट देखा होगा तो मुझे बताना है. उसका फोटो निकाल के मुझे भेजना है. अंडरस्टूड. नाउ अगेन से एन. एन कैपिटल एन, स्मॉल एन. एन नेट. एन नेट. एन नेट. एन नेस्ट. एन नेस्ट. एन nurse. N nurse. N nap. N nap. अंडरस्टूड. ऐसे ही रीड करना है आपको और ये सब पिक्चर के नेम आपको आना चाहिए. एग्ज़ाम में यही आपको पूछे जाएंगे. ओके. तो सेंड मी वीडियो एंड लर्न दिस पेज. ओके. बाय बाय.